चलिए दोस्तों, मैं देवेश कुमार पाठक एस्ट्रोलॉजर आप सभी का अपने YouTube चैनल अल्टीमेट ज्योतिष गुरु में हृदय से वंदन करता हूं। आज 13 फरवरी है और मैं आपको महत्वपूर्ण वीडियो देने जा रहा हूं। याद करिए, मैंने एक वीडियो तो आपको 5 फरवरी को दिया था, 5th of Feb, और उससे पहले सीरीज में कई आपको वीडियोस मैंने अर्थक्वेक्स के बारे में दिए थे। मैंने जो आपको टाइमलाइन दी थी, इस जो लेटेस्ट वीडियो दिया था 5th of Feb का, उसमें मैंने आपको अलग अलग 3 चार्ट्स दिए थे। उसमें 9th, 10th, 11th, 12th Feb का था और साथ ही साथ उसमें 1962 और 1934 वो भी चार्ट्स मैंने आपको विवेचित किए थे। उसका मैं लिंक दे दूंगा आपको, आप देख सकते हो जाके। तो उस वीडियो में मैंने बताया था, आपको कालखंड भी दिया था 8:30 बजे से लेके और आगे 2.25 दिन आगे तक मैंने आपको कालखंड दिया था कि इसमें भूकंप की परिस्थितियां बन सकती हैं, लेकिन भूकंप उतना डेवास्टेटिंग नहीं होगा, उतना डिस्ट्रक्टिव नहीं होगा। कुछ कारण हमने आपको उसमें बताए थे और आप देख सकते हो उसी कालखंड में इंडोनेशिया में भूकंप आया। मैंने बताया था जलीय दुर्घटनाएं उत्तराखंड में हुई और उधर आपने देखा कहां पर सुनामी की परिस्थितियां कुछ देशों में बन गईं। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि वो जो कालखंड दिया गया था आपको, उसी सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है? सबसे महत्वपूर्ण बात है कि उसी कालखंड में वो घटना घटित हुई जो 9th of February 8:30 बजे के बाद मैंने आपको बताया था। उसी के बाद वो घटनाएं घटित हुई और भूकंप की परिस्थिति बन गई। आपको पता है 12 तारीख को यहां भी भूकंप आया। भूकंप के झटके, कहां उसका एपिसेंटर था ये तो पता नहीं, लेकिन वो इंडिया में भी उसके झटके आए और कई देशों में उसके झटके जो है ट्रेमर्स वो महसूस किए गए। तो इसका अर्थ यह है कि आप समझ सकते हो कि पहले कैलकुलेशन बिल्कुल किया जा सकता है अर्थक्वेक का। साइंस या विज्ञान भी इसमें लगी हुई है अपनी गणनाओं में और काफी एडवांसमेंट चल रहा है उसका भी। तो एस्ट्रोलॉजी भी मिलके इसका सपोर्ट कर सकती है बहुत अच्छी तरह से। या अगर इसे आप इनवर्सली ले लें कि एस्ट्रोलॉजी ने बहुत एक कैलकुलेशन दिया है, साइंस इसका सपोर्ट कर सकती है, दोनों एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। तो यह महत्वपूर्ण जो घटनाक्रम है, वास्तव में आप देखेंगे कि टाइमलाइन के साथ यह बता देना कि हां इसमें यह घटनाएं घटित हो सकती हैं, भूकंप की स्थितियां हो सकती हैं। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी कही जा सकती है। इसमें केवल और केवल एक महत्वपूर्ण बिंदु है और वो यह है कि मैं लगा हुआ हूं निश्चित तौर पे उस पूरे के पूरे स्टडी में लगा हुआ हूं, रिसर्च में लगा हुआ हूं कि भूकंप का एपिसेंटर पता और किया जा सके कि किस पर्टिकुलर क्षेत्र में आ सकता है, वो कौन सी बेल्ट ऐसी हो सकती है जिसमें इस कालखंड में यह भूकंप आएगा। तो वो जो पर्टिकुलर प्लेस है वो और जरूरी। हां, यह तो पता चल जाता है, यह तो विदित हो जाता है कि अब भूकंप आएगा, लेकिन किस क्षेत्र में आएगा हो सकता है यह आसान ना हो कैलकुलेट करना। अभी भी मैं इस बात को कह रहा हूं, क्यों? क्योंकि जो पहले ही मैं बता चुका हूं, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो किस पर्टिकुलर जगह को इफेक्ट करेगा, कहां पे उसका प्रभाव ज्यादा होगा, उसका इफेक्ट कहां होगा, यह जान पाना शायद इतना मुमकिन नहीं है। लेकिन फिर भी ज्यादा से ज्यादा कैलकुलेशन की जा सकती है, विसिनिटी पता की जा सकती है, कहां हो सकता है, किस खंड में हो सकता है, इसकी कोशिश में लगे हुए हैं। एक पिन पॉइंट अभी तक उसको कैलकुलेट करना थोड़ा सा मुश्किल काम लग रहा है और मुझे लगता है यह मुश्किल शायद कभी हल ही ना हो। दोनों बातें समझ लीजिए। क्यों? क्योंकि किस पर्टिकुलर एंगल पर कौन प्लैनेट किसको ग्रेविटेट करेगा और फिर उसके अट्रैक्शन का, उसके ट्रैक्शन का किस पर्टिकुलर जगह पर प्रभाव पड़ेगा, यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण कैलकुलेशन है जो वास्तव में मुझे आज तक जो मैंने किया है कैलकुलेशन, उसमें आज भी मुझे यह असंभव दिखाई दे रहा है कि पर्टिकुलर जगह पिन पॉइंट कर देना कि इस जगह पर ऐसा होगा। वो थोड़ा सा अभी तक मुश्किल है। हां, एक
क्षेत्र बताया जा सकता है कि इन क्षेत्रों में हो सकता है, जैसे मैंने इस वीडियो में भी बताया था आपको, देखिए उन्हीं क्षेत्रों में हुआ है। हमने बताया था नॉर्दर्न क्षेत्र जिसमें ईरान बताया था, जिसमें आपके अफगानिस्तान के एरिया, ये उन्हीं क्षेत्रों में हुआ, कश्मीर तक ये सब कुछ हुआ है। साथ ही साथ इंडोनेशिया में हुआ है, ये भी मैंने पहले वीडियोज में एक में आपको दिया था इंडोनेशिया के बारे में। तो खैर उस पर भी हम लगे हुए हैं, कोशिश करना, सतत प्रयत्न करना, ये जरूर हमें करना चाहिए। कितना रिजल्ट मिलता है, धीरे धीरे रिजल्ट हमें आगे जरूर पड़ता है। तो फ्रेंड्स, आश्चर्यचकित करने वाली भविष्यवाणी आपने देखी, मैंने आपको टाइमलाइन के साथ दिया था, मैंने 8:30 के बाद बताया था ये घटनाएं घटित होंगी। भूकंप की परिस्थितियां बिल्कुल बनी हुई हैं। 1934 का 1 जनवरी का मैंने आपको विवेचन भी दिया था, बताया था कि उस समय यह आया था लगभग उसी रेंज में, हम कहेंगे उसी वेलोसिटी का भूकंप अभी भी देखा गया है लगभग। अंतर क्या हुआ है? अंतर यह हुआ है कि जो एपिसेंटर जिसकी बात हो रही है, वो एपिसेंटर जो है वो ये सुरक्षित था। सुरक्षित कैसा होता है? सुरक्षित का मतलब निर्जन स्थान पर अगर है तो किसी सघन स्थान तक जाते जाते उसका प्रभाव कम हो जाता है, वो इतना प्रभाव नहीं छोड़ पाता है। अब अगर ये एपिसेंटर ऐसी जगह पर हो जाए जहां की बहुत ज्यादा जनसंख्या है, संघाई है, दिल्ली है या फिर न्यूयॉर्क है, इन जगह पे हो जाए तो क्या होगा? तो बहुत ज्यादा जनहानि होगी। बस ये अंतर होता है। तो जो एपिसेंटर है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है आपके पर्टिकुलर इफेक्ट्स, जो उसके आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं अर्थक्वेक के, उसके। तो खैर फ्रेंड्स, आपके सैकड़ों की संख्या में हमारे पास मैसेजेस आए, आपने अप्रिशिएट किया, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। कोशिश कर रहे हैं आपको और ज्यादा मैं विशद विवेचन और सटीक विवेचन दे सकूं, उसका प्रयास हमारा हमेशा रहता है। और हम अपने स्टडीज में हमेशा लगे रहते हैं, रिसर्च में हमेशा लगे रहते हैं। और कई शताब्दियों के जब जब जो घटनाएं घटित हुई हैं उनमें लगातार हमारा विवेचन चलता रहता है कि आखिर ऐसा हुआ था या ऐसा अब हुआ है तो आगे क्या होगा। वो मैं आगे का भी जो है कैलकुलेशन करता रहता हूं कि किस पर्टिकुलर कमिंग ईयर में क्या हो सकता है। तो खैर, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं, मैं लिंक भी दूंगा। और भी हमारे वीडियोस पड़े हैं, उसमें भी मैंने आपको बताया था, सबसे याद करो, सबसे पहले मैंने बताया था कि अब भूकंपों की एक श्रृंखला शुरू होने वाली है। और तब इतने भूकंप तब से अब तक आए हैं, इतने भूकंप आए हैं। और ध्यान रखिए, मैं डरा नहीं रहा हूं, लेकिन निश्चित तौर पर एक बहुत बड़े भूकंप की परिस्थितियां भी बहुत ज्यादा दूर नहीं है। उसके बारे में भी मैं आगे आपको विवेचन अवश्य दूंगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपने देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगला वीडियो मैं आपको जल्दी दूंगा। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करिए और इस पर्टिकुलर चैनल के स्थायी सदस्य बन जाइए, क्योंकि इसमें मैं आपको भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में पहले ही बताने का प्रयास करता हूं। और आप देखते होंगे कि वो घटनाएं लगभग उसी क्रम में घटित होती पाई जाती हैं। तो शेयर भी करिए, अच्छा लगता है तो लाइक करिए और जुड़े रहिए, क्योंकि बहुत जल्दी मैं एक आपको बहुत ही अच्छी स्कीम देने वाला हूं जिसमें आप घर बैठे 10 लाख रुपए कमा सकते हो। यस, बस आज मैं कर रहा हूं भविष्यवाणी। वो जो क्वेश्चन मैं पूछूंगा उसमें आपको भविष्यवाणी करनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, थैंक्स अ लॉट ये वीडियो देखने के लिए। आप सभी को मेरी तरफ से ओम नमः शिवाय, नमस्कार।